up? हेलो दोस्तों एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ चीप थ्रिल्स। आज हम निकले हैं फॉर द बंदेजा अरबी वाटरफॉल ट्रैक, जो मुझे लगता था कि चिकमंगलूर में है, बट वीडियो बनाते समय पता चला कि नहीं, ये वाटरफॉल तो दक्षिण कन्नड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। सो आई गेस दैट इज व्हाई दे से यू नेवर स्टॉप लर्निंग व्हेन यू ट्रैवल। और ये रहा हमारा होम स्टे। The trip was arranged by Bangalore Mountaineering Club. We departed late Friday evening and planned to be back by Sunday evening. कल रात में बहुत थक गए थे, तो दिखाया नहीं मैंने आपको कि कौन सी बस थी। तो ये है बस, और करण आपको वन वर्ड में बताएगा कि जर्नी कैसी थी इस बस में। बहुत घटिया थी भाई, बहुत ऊंचाई है ये बस हमें, बहुत ज़्यादा। हाँ, तो दिस वॉज द बस, और फुली पैक थी, राइट, फुली पैक थी, और लेग रूम है नहीं। रात भर की जर्नी में हालत ख़राब हो जाएगी, वो प्रोबेबली वुड नॉट बी एबल टू स्लीप। बट हम सुबह पहुँच गए कितने बजे? 4 बजे। हाँ, तो 4 बजे यहाँ पहुँचने के बाद थोड़ा सोने मिला। आई वुड बी हैप्पी अगर। तो प्रॉब्लम बाय करण सेड दैट इज, उसके बेड पे आधे में गद्दा था आधे में नहीं था। बट देन अगेन, व्हाई डज द लोअर बॉडी नीड एनी सपोर्ट? The best part of the homestay was its backyard, which was in fact a huge coffee estate. We strolled in for a quick look around. यहाँ Karan helped me with my vlogging by adding some ambient music. बैकग्राउंड इफेक्ट क्या करेगा? By 7 AM गर्मा गर्म नाश्ता लग चुका था and the food here was amazing. और हाँ, आपको इनसे मिलाना तो भूल ही गया, करण कामरा, कार एंथुसियास्ट और खुद के शुगर डैडी। After breakfast, we hopped onto our waiting limousine to reach the starting point of the trek. कामरा साहब, कंफर्टेबल? Bangalore, this is more comfortable than the bus. Actually more comfortable than the bus. Really? तो याद है मैंने बताया था कि बस अनकम्फर्टेबल थी। इससे आइडिया लगा लीजिए कि ये उससे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। सुपर कंफर्टेबल राइट नाउ। हम अभी पिटीशन साइन करने वाले सारे लोग कि हमें ऐसी बैंगलोर छोड़ देना। So right now we seem to be entering deeper into the jungle. I'll show you back. चलो बताइए, हम काल मूवी के सेट्स पे जा रहे हैं। हाँ, तो मैं अजय देवगन यहाँ पे निकल पड़े। Actually, what? तो शाहरुख है वो, अब हम भी जुमा नॉट द एंड ऑफ द ट्रैक, बट यहाँ से अब पैदल जाना है। तो बाकी लोग जा रहे हैं, मैं वापस जा रहा Carry back whatever you're carrying. All good? Yes. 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 Right. Come on. ट्रैक स्टार्ट करने ही पहला पॉइंट आ गया है। कितना देर चले होंगे? लगभग 100 मीटर। एंड दिस इज द व्यू पॉइंट। इमेजिन दिस नोबडी। नाइस।
ओए हाँ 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 ज़बरदस्त टूवर्ड्स द एंड ऐसे फॉगी क्लाउडी मिस्टी सा है एंड ऐसा लग रहा है कि वी गॉट द बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स. सो ऑन द वे टू द ट्रैक क्लाउड्स नहीं थे एंड सारे व्यूज़ दिखे एंड अभी टूवर्ड्स द एंड ऑफ द ट्रैक व्हेन या वी आर अ लिटिल टायर्ड तो मस्त ठंडा ठंडा लग रहा है सब. देखो नाइस ना. This is it guys. So ये initial part of the waterfall है and the fall we can actually go, we will go a little way down and that is where we can see the actual fall, right? So this is the cascades, very beautiful, मस्त है. यहाँ मस्त आराम से जूते खोलो, बैठो और अपना अपना पुलियोगरे राइस खाओ. क्या भाई कर रहे हैं? हाँ आई लव दिस पार्ट. यहाँ पे हम अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुँच गए हैं और बस अब खाना खाने, पैक लंच है हमारे पास. एंड बिफोर वी डू दैट मैं क्या कर रहा हूँ कि आई जस्ट अनटाई माई शू लेसेस, आई टेक माई शूज़ ऑफ एंड उसके बाद पानी में पैर डाल के बैठेंगे. हाँ अलग ही मज़ा है उसका. So that's what I'm gonna do now. Oh yeah! Fuck यार कुछ तो था. ये गान फट गया. आए हुए we are at the most anticipated part of the trek. यहाँ पे हम खा रहे खाना and we have पुलियोगरे rice with chutney and an amazing view. यहाँ पे खाया हुआ खाना hits different. So guys, that was our Bandaje Arbi Waterfall Trek. I hope you liked the video and found it funny. Informative तो था ही नहीं तो मैं बोलूँ नहीं. But I'll whatever descriptions and details I can provide, I'll provide it in the link below. बहुत टाइम से मन था link below वाला करने का. So I'll provide it in the links and do like, share, comment. वही मेरे 6 दोस्त हैं वही करते रहते हैं, बाकी लोग कब करेंगे? नई जनता प्लीज, इट्स आउट देयर, प्लीज डू लाइक, कमेंट,
subscribe to the channel. I plan to be a lot more frequent and consistent going forward. So yeah, see you next time. Peace.